दोस्तों नमस्कार। ये ब्लापंका की लार्गो 1010 है और इसमें कुछ प्रॉब्लम कस्टमर की ये थी कि इसमें साउंड इतनी क्लियर नहीं है और ये रिपेयर होने के लिए आया हुआ था और ये बिल्कुल अच्छे ढंग से रिपेयर हो गया है और आप इसको सुन सकते हैं। और दिखती नहीं अगली और कोई भी नहीं मंगती। हाँ, जैम सेशन में तो 3 वो कौन से लोग आएंगे और हाथ में कौन कौन से कितना कागो मकाना कागो zaito zo mogani kuseke